हे गाइस, वेलकम बैक टू पिशाज मॉम्स चैनल। सर्दी जुकाम ये जो बीमारियां है बच्चों में काफ़ी कॉमन सी बात है, पर हर बार इसे ट्रीट करने के लिए मेडिसिन देना बिल्कुल सेफ नहीं होता, क्योंकि इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट हैं जो बेबी की बॉडी के ऊपर हो सकते हैं। तो बस इसीलिए मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसी होम रेमेडी जो काफ़ी इफेक्टिव है और मैं बहुत बार इसे जो है मेरी बेबी के ऊपर यूज़ कर चुकी हूँ और इसका जो है काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ भी ये शेयर करूँ ताकि आपकी भी हेल्प हो सके। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। पर वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहूंगी, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना मत भूलिए, और अगर आप इन फ्यूचर मेरे कुछ ऐसे ही अच्छे वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। ये कफ एंड कोल्ड रेमेडी बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे पैन, जिसको मैंने गैस पे गर्म होने के लिए रखा है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो यहाँ पे मैंने 1 कप पानी लिया है। पानी गर्म हो चुका है तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक। तो मैंने हाफ टेबल स्पून अदरक यहाँ पे यूज़ किया है। अदरक मैंने यहाँ पे इसलिए यूज़ किया है क्योंकि अदरक में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ होती है जो बुखार या तो वायरल इन्फेक्शन को जल्दी से दूर करने में हेल्प करती है, और इसमें एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज़ भी होती है जो म्यूकस को थिन बना देती है, जिसकी वजह से वो लंग्स और साइनस से जल्दी से बाहर आ जाता है। और अदरक जो है भूख बढ़ाने में और डाइजेशन में भी काफ़ी हेल्प करता है, इसलिए मैंने यहाँ पे अदरक यूज़ किया है। जैसे ही पानी अच्छे से बॉईल हो जाए और अदरक का स्वाद उसमें अच्छे से आ जाए तब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। पर इसको मैं पूरा ठंडा नहीं करूंगी, जब ये थोड़ा सा गर्म है तब मैं इसको जो है ग्लास में छान लूँगी। फिर मैं उसमें ऐड करूँगी नींबू का रस। तो यहाँ पे मैंने लिया है हाफ टेबल स्पून नींबू का रस। नींबू के रस में विटामिन बी और सी जैसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं और ये एक नेचुरल एंटीसेप्टिक भी है, और ये जो नींबू का रस होता है वो बॉडी पे एज ए क्लींजर और प्यूरिफायर भी काम करता है, और ये बॉडी में पीएच लेवल बैलेंस करने में भी हेल्प करता है। फिर मैं उसमें ऐड कर रही हूँ 1 टेबल स्पून शहद। शहद जो होता है बॉडी पे एज ए एंटीबैक्टीरियल काम करता है, और शहद की वजह से बहुत सारे जो इन्फेक्शन है बॉडी में वो जल्दी से दूर होने में हेल्प होती है, और इसकी वजह से जो है अगर आपको थ्रोट का कोई इन्फेक्शन हुआ है तो उसमें भी ये इंस्टेंट रिलीफ देता है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आखिरी इंग्रेडिएंट्स, वो है नमक। नमक की वजह से ये जो ड्रिंक है इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़ जाता है, और इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी होती है जिसकी वजह से मैंने इसमें नमक ऐड किया है। बस सारे इंग्रेडिएंट्स अब डल चुके हैं। अब ये जो ड्रिंक है इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और सिप कप या फिर बॉटल में आप बेबी को इसको दे दीजिए, जिसकी वजह से वो ईजिली इसको फटाफट से पी जाते हैं। और ये जो ड्रिंक है याद रखिए आपको हमेशा ये जब हल्का गुनगुना गर्म है तभी आप इसको सर्व कीजिए, क्योंकि जब ये थोड़ा सा गर्म है तब ये कफ और कोल्ड पर ज़्यादा असर करेगा, और अगर बच्चे के गले में पेन हो रहा है तो वो पेन भी जल्दी से दूर करने में हेल्प करेगा। ये जो ड्रिंक है सिर्फ बच्चों के लिए ही नहीं बड़ों के लिए भी काफ़ी इफेक्टिव है, तो अगर आपको भी कफ और कोल्ड का कोई प्रॉब्लम है तो आप इसे इजीली यूज़ कर सकते हो, ये काफ़ी अच्छा असर करेगा। आई होप आपको मेरी ये रेमेडी अच्छी लगी होगी, पर एक बात का ध्यान रखिए कि ये जो रेमेडी है आप 6 महीने के ऊपर के बच्चों के लिए ही यूज़ कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।